क्या आप मानोगे ये कलरफुल डेकोरेशन सिंपल ग्रीन लीव्स से बनी है। सबसे पहले मैंने लीव्स को डिफरेंट ब्राइट कलर से पेंट किया, फिर हर लीफ पर अलग अलग पैटर्न्स ड्रॉ किए ताकि हर लीफ यूनिक लगे। किसी पर हार्ट्स ड्रॉ किए, किसी पर फ्लावर और किसी पर कलरफुल लाइंस ऐड की। धीरे धीरे सारे लीव्स एकदम कलरफुल और क्रिएटिव दिखने लगे और जब इन्हें वेस में अरेंज किया तो फाइनल रिजल्ट और भी ब्यूटीफुल निकला। अगर आइडिया पसंद आया हो तो लाइक करें और ऐसे ही क्रिएटिव आइडियाज़ के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।